अस्सलाम वालेकुम गाइस, व्हाट्स अप? सो गाइस, वेलकम बैक अगेन टू आवर चैनल पाकिस्तानी बंगाल रिएक्शन। सो गाइस, आई एम अहमद लतीफ एंड आई एम हसन नासिर। सो गाइस, बांग्लादेश इज रेडी टू बाय ऑलमोस्ट 16 यूरो फाइटर जेट्स। तो हमें कुछ रिपोर्ट्स में पता लगा है कि बांग्लादेश ऑलरेडी रिसीव्ड दीस जेट्स इन रिसेंट डेज, मतलब विद इन अ वीक। तो बट ये जो वीडियो है ये कुछ ही वीक्स पहले की है, तो इसका मतलब अगर जेट्स आ भी गए हैं या नहीं भी आए हैं, इस वीडियो को जो है ना रिएक्शन देना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमें बहुत ज्यादा जो है ना सस्पेंस क्रिएट कर रही थी कि ये यूरो फाइटर टाइफून स्पीड क्या है और इसके अंदर क्या क्षमता है कि किस मतलब क्षमता के साथ कोई बॉम्बिंग। We don't know about anything about this jet. So, but I have a little knowledge, Hassan. This jet has almost, I think, two engines and maximum 0-2500 km per hour. That's huge, man. That's so speed. मतलब ये कम speed नहीं है. It's very speed. मतलब ये speed जो है very high है, ठीक है ना? बहुत जबरदस्त है. And it's not a normal jet. So इसके बाद हम मजे की discussion करेंगे. उससे पहले अगर आप लोग like and subscribe नहीं किया तो जल्दी जाकर कर दें. Notification bell icon को press करना ना भूलिएगा. तो video को start करते हैं counting के साथ. 3, 2, 1, start, guys. Following the need for the modernization of Bangladesh's armed forces, Dhaka is preparing to finalize some of the most interesting defense contracts in recent years. The main one concerns the purchase of a new multi-role combat aircraft, MRCA, to replace, or initially integrate, the old F-7 and MiG-29 jets of the Bangladesh Air Force. Defense news. Under the force's Goal 2030 program, in 2017 the Bangladesh Directorate General Defense Purchase launched the tender for the procurement of 8 fighter aircraft, plus the option for an additional 4, which was subsequently increased to 16 jets. Bangladesh Air Force is looking for a newly built fighter powered by 2 engines with at least 5,500 kilograms of dry thrust and over 8,000 kilograms with afterburner each, and with at least 8 weapon attachment points and a minimum payload of 5,000 kilograms. The government demands that the fighter be equipped with an electronically scanned radar array with an air-to-air range of 150 kilometers and an air-to-surface range of 50 kilometers. The aircraft will also have to include an integrated electronic warfare and electronic countermeasures, ECM, suite, infrared search and track, IRST, system with a target tracking range of at least 50 kilometers, helmet-mounted display and viewfinder system with queuing, head-up display and modern glass cockpit. That's amazing. Bangladesh Air Force is looking for a complete package that includes aircraft, maintenance and training, and a range of air-to-air and air-to-surface weapons. It must also provide for the opening of a maintenance, repair, and overhaul (MRO) facility in the country. Initially, the main contenders were UAC's Russian Su-35, MiG-35, and Su-30SM fighters. However, in the last couple of years, the nation has started targeting mostly Western aircraft. A source close to the Bangladeshi defense told Before Flight that at the top of the list is the Eurofighter Typhoon, offered to the nation by the Italian aerospace firm Leonardo. In addition, Dhaka could also select other made-in-Italy systems such as the A-101 medium-lift multi-role helicopter and the C-27J Spartan transport aircraft, the latter to replace the old AN-32. Leonardo boasts well-established commercial relations with Bangladesh, especially in the rotary wing sector. Bangladesh Air Force already operates AW-119 and AW-139 helicopters, while the Bangladeshi Navy fleet includes the AW-109M. In 2019,
Bangladesh Air Force also ordered Leonardo's Kronos Land Air Surveillance Radar. BAF's modernization plan also includes the procurement of Boeing Apache attack helicopters, Thai Hercules basic trainer and ground attack aircraft, and Thai Anka armed drones. Best. Yeah, drone attack. Amazing. जहाँ पर वीडियो होती है खत्म, तो हमारे होने वाले हैं अब अपने पर्सपेक्टिव, जो पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव है, पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू जाना। मैं कहता हूँ कि यार ये बांग्लादेश जो है ना इस वक्त काफी फोकस कर रहा है अपने डिफेंस सिस्टम पे, ठीक है ना, डिफेंस बजट पे, डिफेंस सिस्टम को इम्प्रूव करना चाह रहा है, ठीक है ना, जस्ट लाइक अदर कंट्रीज। अब पाकिस्तान इंडिया तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा डिफेंस पे खर्च करते हैं, उनका जो बजट है डिफेंस का पाकिस्तान इंडिया का इज वेरी हाई, मतलब इन द रिसेंट ईयर फ्रॉम टाइम अगो। लेकिन बांग्लादेश को भी इस वक्त जो है ना नीड नजर आ रही है कि नीड है कि हम भी अपना जो डिफेंस है उसको मजीद एडवांसमेंट अपडेट आवर सिस्टम एडवांसमेंट लाई आ रही है। ही बांग्लादेश नॉट ओनली बाइंग टाइफून बट दे आर आल्सो बाइंग द अदर जेट्स, फाइटर जेट्स एंड हेलीकॉप्टर्स, ठीक है ना, एंड दे आर बाइंग फ्रॉम यूएसए आई थिंक हेलीकॉप्टर्स, हेलीकॉप्टर्स सम काइंड ऑफ हेलीकॉप्टर फ्रॉम यूएसए, जेट्स फ्रॉम इटली। ये जो टाइफून है यूरोफाइटर टाइफून वगैरह, ये यूरोपीय, इसका नाम यूरो है, मतलब इट्स नेम इज यूरो, मतलब यूरोपियन कंट्रीज, इट बिलोंग्स यूरोपियन कंट्रीज एंड यूरोपियन कंट्रीज इंक्लूड इटली, फ्रांस एंड अ लॉट ऑफ अदर कंट्रीज, ठीक है। तो ऑलमोस्ट फोर कंट्रीज ने मिल के जो है ना ये जो है ना यूरो टाइफून जो है ना यूरोफाइटर टाइफून जो है ना जेट बनाया, ये टक्कर का है, मैं कहता हूँ कि जस्ट लाइक राफेल ऑफ द इंडिया, राफेल ऑफ द इंडिया मेड बाय रशिया, फ्रांस सॉरी, इट कैन बी कंपेयर्ड विद द राफेल, मतलब ये उनका सबसे जबरदस्त जो है ना राफेल, इंडिया का सबसे जबरदस्त राफेल है, पाकिस्तान का सबसे जबरदस्त F-17 थंडर जो कि बना है चाइना में, चाइना में, चाइना एंड पाकिस्तान कंबाइंड, पाकिस्तान कंबाइंड, मतलब ये मैन्युफैक्चरिंग हुई है। और नाउ बांग्लादेश का जो बेस्ट जेट फाइटर है ये आ गया है टाइफून, ठीक है ना, ये कम नहीं है किसी से। बांग्लादेश को आई थिंक जो है ना काफी मैं मुझे सुनने में खतरा महसूस होता है म्यांमार से, मैंने सुना है कि उनके काफी ये एनिमी है, तो मतलब उनको ज्यादा खतरा इंडिया से नहीं है बांग्लादेश को ना, मतलब बांग्लादेशी गवर्नमेंट्स और इंडियन गवर्नमेंट्स का आपस में रिलेशन आर वेरी गुड, ठीक है ना, लेकिन द रिलेशन विद म्यांमार जो है ना गवर्नमेंट इज नॉट वेरी गुड फॉर बांग्लादेश, ठीक है, सो दे हैव टू जस्ट प्रोटेक्ट देमसेल्व्स फ्रॉम, मतलब मुझे इस चीज का नहीं पता था पहले कि म्यांमार के साथ जो है बांग्लादेश के रिलेशन अच्छे नहीं है, बांग्लादेश इज पावरफुल, उसकी इकोनॉमी आप देख ले सबसे अच्छी है, जीडीपी पर कैपिटल इनकम आपका, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बांग्लादेश पाकिस्तान से काफी आगे। अगर हमने रिसेंटली बांग्लादेश एयरफोर्स वार फिर वीडियो देखी थी आपने, अगर नहीं देखी जाके जरूर देखिए न्यू ईयर्स के लिए, तो हम हैरान रह गए, वी वर स्टंड के यार ये इतनी एयरफोर्स जो है इनकी जो है ना फास्ट रिस्पॉन्स है बांग्लादेश का, प्रोफेशनल आर्मी है बांग्लादेश की एयरफोर्स जो है। तो रिसेंट वीडियो अपलोड की है हमने विद इन मतलब लास्ट 1-2 डेज अगो, तो आप जाके जरूर देख लें उस वीडियो को भी, ठीक है। तो उसमें वीडियो में दिखाया गया MiG-21 तो नहीं दिखाया गया बट उसके अंदर जिक्र हुआ था MiG-21 जो है वो 21 लेकिन जो इनके पास है MiG-29 बांग्लादेश के पास, एंड बांग्लादेश इज फोकसिंग ऑन MiG-35 आल्सो, क्योंकि हमें MiG-35 की पिक्चर्स भी नजर आई थी इस वीडियो के अंदर। तो आई डोंट कन्फर्म, मुझे कन्फर्म या नॉट कन्फर्म कि शायद जो MiG-35 है पहले से ही ऑलरेडी बांग्लादेश के पास हो, आई डोंट नो, बट बांग्लादेशी हमारे बहुत प्रोग्रेसिंग कर रहे हैं, टू बी ऑनेस्ट विद यू दे आर सो मतलब बहुत आगे हैं बांग्लादेश, प्रोग्रेसिंग इन एवरी फील्ड ऑफ मतलब इन एवरी फील्ड ऑफ स्कोप दे आर जस्ट प्रोग्रेसिंग, दे आर अपडेटिंग देयर सिस्टम्स, दे आर दे आल्सो वांट टू प्रोड्यूस एयर डिफेंस सिस्टम, मतलब उसके अंदर यूरो फाइटर टाइफून के अंदर हमारे बिल्ट इन उन्होंने रडार भी बना दिया, 50 किलोमीटर की रेंज तक वो एनिमी को डिटेक्ट कर लेगा, मतलब जहां से भी आ रहा है वो, इट्स नॉट अ स्मॉल रेंज मैन, मतलब वो जो उनका जो आयरन डोम टाइप उन्होंने जो इंपोर्ट करवाया है वो उसका जो फंक्शन होगा वो आपके जो जेट है यूरो फाइटर टाइफून और MG-29 जिसका आप जिक्र करेंगे उसको सावधान कर देगा
उसके फीचर में कितनी रेंज तक है, फीचर में ये मतलब कंफर्म नहीं है, फीचर अच्छे है उसके, बट ये जो रडार सिस्टम है ये उसका इससे काफी कम वीक होगा, इससे वीक है। दूसरी बात हमारी ये है कि उनका जो पाकिस्तान के जो ये जो F-17 है वो बहुत ज्यादा जबरदस्त नहीं कह सकते, उसकी मेंटेनेंस नहीं हो सकती, एक बार उसका पार्ट्स मतलब हो जाए लॉस्ट हो जाए या खराब हो जाए। इन्होंने ये भी बताया कि इनकी रिपेयरिंग के लिए, इनकी मेंटेनेंस के लिए एक जो है ना वो डिपार्टमेंट्स वगैरह वो मतलब फैक्ट्रीज बनाई जाएंगी बांग्लादेश के अंदर ही रिपेयरिंग के लिए। ये गुड थिंग, ये बहुत अच्छी बात है कि बांग्लादेशी इंजीनियर्स को भी जो है ना काफी जो है ना अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी इसको करीब से टच करने की, उसको जो है ना समझने की और उसको मजीद इसको डिजाइन करने की आगे फ्यूचर में और जो इसको तो काफी हेल्प मिल सकती है बांग्लादेश इन द प्रीवियस वीडियोस दैट बांग्लादेशी इज प्रोग्रेसिंग इन एमबीबीएस मेडिकल फील्ड एंड फ्रॉम फार्मास्यूटिकल सेक्टर। मुझे नहीं पता था कि यार ये डिफेंस सिस्टम में भी काफी अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं कुछ, नो डाउट। हमारे जैसे बताया कि इन एवरी फील्ड ऑफ स्कोप मतलब बांग्लादेश इज जस्ट प्रोग्रेसिंग एंड अपडेटिंग इन एवरी एस्पेक्ट। सो गाइस इसी उम्मीद के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं, आप लोग प्रोग्रेस करो, हमें खुशी होती है आप हमारे नेबर कंट्री हमारे बल्कि भाई हो, भाई ज्यादा हो गए वो उस पर वीडियो बनाएंगे 1971 पर। अगर आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा अगर आपको आपको चाहिए ऐसी वीडियो तो वीडियो को एंड करो यार, वीडियो एंड करते हैं गाइस। तो अपना रखें बहुत क्या जजाकल्ला खैर, 5 वक्त की नमाजें अदा किया करें और दुआ किया करें हमारे लिए भी, अपने मुल्क के लिए, अपने कंट्री के लिए, पाकिस्तान कंट्री के लिए भी, और अब हमारे अच्छे रिलेशन के लिए, जैसे शेख हसीना ने हाथ बढ़ाया इमरान खान के साथ, इमरान खान ने भी शेख हसीना के साथ उतना ही हाथ बढ़ाया। तो वी विश के इन फ्यूचर बांग्लादेश एंड पाकिस्तान जो है ना मतलब टू क्लोज हो जाए, इट्स वेरी हैप्पी मतलब फॉर ऑल ऑफ अस। तो बस यही पे जन वीडियो एंड करते हैं गाइस, अपना रखें बहुत ख्याल, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।